यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने वाले हैं पीसी बिल्ड सिमुलेटर। तो गाइस यार यहाँ पे जो है अभी अभी मैंने गेम अपना स्टार्ट किया है और जो है अभी यहाँ पे हम लोग बाहर तो नहीं जाते, अभी अंदर ही रहते हैं। ये हमारा छोटा सा ऑफिस है और बाकी देख सकते हो ये यहाँ पोस्टर वगैरह लगे हुए हैं भाई। यहाँ पे ये पता नहीं मॉड जू सारे पोस्टर वगैरह लगे हुए हैं और ये बाकी हमारा पीसी एक बनने को आया हुआ है और ये हमारा खुद का पीसी है, ये रखा हुआ नीचे। ओ भाई सारे केसिन अच्छी लगी मैं भाई सब पीसी की। अभी हमें सबसे पहले इसको लगाना है, इसके अंदर हमें वर्क करना है। सबसे पहले अब इसको हमें ऑन करना है। इसके मैंने तार तो लगा दिए थे, इसको मैंने ऑन किया, ये ऑन हो चुका है भाई। केबल्स लगाते हैं इसकी। अभी जल्दी से इसके अंदर चलते हैं और ऐड रिमूव प्रोग्राम। इसके अंदर हमें वायरस हटाना है भाई। ये मिलता सिंपल सा इसका फंडा है भाई, इसका ना हमें वायरस हटाना है। पीछे चलते हैं वापस और इसके अंदर से हमें रेडी टू बूट। इसको कैसे मैं इंसर्ट करूँगा अपनी यूएसबी, मेरी यूएसबी किधर है भाई। यूएसबी जहाँ तक मुझे लग रहा है पीछे ही लगेगी इस पीसी के, इधर की साइड। रिमूव वायरस, रिमूव में जाता हूँ और इंस्टॉल करना है। क्या करना है, केबल, एक काम करते हैं केबल लगाते हैं। हमारी यूएसबी किधर है, यूएसबी केबल, पीसी पार्ट, केस, पावर सप्लाई, स्टोरेज, ग्राफिक मेमोरी में जाते हैं। नहीं, टूल एंड सॉफ्टवेयर, ये रही हमारी यूएसबी। इस यूएसबी को हम लगा देते हैं अंदर इसके। ये हमने पकड़ा इसको और ये हमारी यूएसबी लग चुकी है। सिंपल। अब हम चलते हैं इसके अंदर और बाकी जो है इसका वायरस स्कैनर में जाना है। वायरस स्कैन हो रहा है इसका जल्दी से भाई। और ये भाई बहुत ज़्यादा अमेजिंग गेम है, इसके अंदर सारे जो है रियल चीज़ें, एनवीडिया ग्राफिक कार्ड, ओसस और सब चीज़ें। यू मस्ट रीस्टार्ट योर कंप्यूटर चेंज। ओके, इसका हम रीस्टार्ट कर देते हैं कंप्यूटर। तो ओके गाइस यार यहाँ पे जो है हमारा कंप्यूटर सही हो चुका है शायद। ओ भाई पूरा रियल आ रहा है यार, ये तो ऐसे ही आता है। ओमेगा सिस्टम, वाओ इतनी जल्दी खुल गया। सही है भाई, शायद हमारा टास्क कंप्लीट हो गया है। इसके अंदर चलते हैं, बल्कि नहीं अब पीछे चलते हैं वापस। रिमूव वायरस, वायरस स्कैनर तो इंस्टॉल हो गया। अब स्टार्ट स्कैनिंग करते हैं। ओके तो ओ भाई फाइल हो गई है, क्लीन कर देते हैं वही फाइल को जो हुई है, मतलब स्कैन हुई है ना, जो आई है सामने, ये वायरस से ला रही है भाई। चलो अब तो हो गया शायद। यहाँ पे द डिलीवरी एरिया। ओके, पहले सारे तार में एक काम करता हूँ, पहले अपनी यूएसबी निकाल लेता हूँ इसके अंदर से। यूएसबी कैसे निकलेगी, रिमूव करते हैं। ये यूएसबी रिमूव कर दी हमने। सारे तार निकालो, ये वाला भी निकाल दो और बस इतना सही है। पावर ऑफ कर देते हैं इसको, पहले जाके पहले हम पावर ऑफ करते हैं। पावर ऑन कंप्यूटर हुआ है शायद। बस अब इसको उठाते हैं हम जल्दी से और इसको डिलीवरी वाले एरिया पे रख देते हैं ऐसे करके। तो ओके गाइस यार हमारा जो है पहला पीसी मतलब बिल्ड हो चुका है। इसका जो भी खर्चा वर्चा था वो सब आ चुका है। अभी हम चलते हैं अपनी ईमेल में। तो ओके गाइस यार यहाँ पे जो हमारा थर्ड डे स्टार्ट हो चुका है और देख सकते हो सारा सामान आ चुका है। ये अल्लाह वाला करे कौन सा है, अभी इसको खोल के देखते हैं। इसके अंदर हमें क्या करना है। ओ भाई काफी ज्यादा गंदा हो रहा है। इसका पीसी बूट ओएस, रिमूव वायरस, क्लीन अवर डस्ट। ओके, इसके ऊपर जल्दी से वर्क स्टार्ट करते हैं। कंटिन्यू और जल्दी से इसका क्या करना है, पीसी कैन बूट ओएस। भी ना जल्दी से इसकी केबल लगाते हैं और हमें क्या करना है, इंस्टॉल करना है हमें सारी वायर्स। वायर्स किधर है, टूल सॉफ्टवेयर, यूएसबी लगाते हैं इसके अंदर और बाकी तार वार लगाना है, केबल्स। फटाफट इसका पीसी ऑन करते हैं इधर से। ये करा ऑन और ये वहां से इसका फैन भी ऑन हो चुका है। इसकी लाइटिंग जल रही है भाई। वो भाई क्या डेस्कटॉप है इसका। पीसी बूट ओएस, रिमूव वायरस। ओके, यूएसबी तो हमने शायद लगा दी है इसकी। ये वायरस स्कैनर का है हमारा, ये रहा। वायरस स्कैन करते हैं जल्दी से और इसका भी पीसी रीस्टार्ट होगा जल्दी से। यार आजा भाई, हैंग क्यों हो रहा है इसका पीसी। अभी सफाई करते हैं, हो जाएगा सही। यस, ये केसिन मारा गई। ओ भाई कितना ज्यादा गंदा हो रहा है ये।
अभी इसको टेम्परेचर स्प्रे मारते हैं। इसका ग्राफिक कार्ड धो देते हैं और इसकी रैम, इसका मदरबोर्ड कहाँ है, मदरबोर्ड ये रहा, और बाकी इसका कौन सी चीज़ है, इसकी बाहर की बॉडी वगैरह, ऊपर का सारा क्लीन है। हो गया भाई, पूरा कंप्लीट हो गया। हम जल्दी से हमें इंस्टॉल करना है वापस इसकी केस वापस लगानी है और जल्दी से यहाँ पर रखो। एक तो हो गया। ये क्या मंगवाया हमने, ग्राफिक कार्ड है, वो गया हमारी इन्वेंट्री में आ गया होगा। देखते हैं ग्राफिक कार्ड, ये रहा। अभी जल्दी से इसको करते हैं फिक्स नहीं करते, अब अपग्रेड करते हैं इसको। इस वाले को उठाओ और इसको यहाँ पे रखो, जल्दी से इसके ऊपर स्टार्ट वर्क। इसका हमें क्या करना है, सबसे पहले इसका ग्लास पीसी बूट ऑन, गलत कर दिया भाई, गलत कर दिया। पीसी की मैंने क्या हालत कर दी है भाई, ये देखो पूरा जो है वक्त आगे समझ आया भाई। हार्ड ड्राइव भी लगाना इतना आसान काम नहीं है कि एक निकाली दूसरी लगा दी भाई। पूरे पीसी का कवर ववर खुलता है, मैंने भी दिखाया, दिमाग ही नहीं जा रहा था वहां तक। अब जाके जो है ये इसकी खराब वाली मैंने हार्ड डिस्क निकाली है और ये अब मैं लगाऊंगा अपनी नई। नहीं, ये गलत कर दिया मैंने। इसको वापस लगाते हैं पीछे की साइड से जाके। तो भाई ऑप्शन आ तो रहा है, ये लग गई, नई वाली हार्ड ड्राइव आ गई। और ये बंद करो जल्दी जल्दी, बंद हो जाए यार बस तू। बंद हो गया। इंस्टॉल केबल सारी, बस सारी केबल हमें इंस्टॉल करनी पड़ेगी गाइस वापस। ये लगाया, ये नट लगाए, और गाइस ऐसी इसको यहाँ ले जाओ, ये हो जाएगा, और ऐसी यहाँ ले आओ, ये हो जाएगा। और ये भी नट हो गया, परफेक्ट। इंस्टॉल हो चुकी है। पीसी को अब जल्दी से ऑन करना है, ये ऑन करके देखते हैं। हो जा भाई। अच्छा तार नहीं लगा हुआ ना, इसको केबल करते हैं। ये लगाया इधर, पीसी को सपोर्ट मिल चुका है, ये करा ऑन। हो जा भाई, परफेक्ट हो। यो बेइज्जती नहीं करवा दियो, हो तो रहा है। ओमेगा सिस्टम सही चलेगा जहाँ तक मेरा ख्याल है। पीसी की स्क्रीन पे चलते हैं। इंस्टॉलिंग ड्राइवर्स, सारे ड्राइवर ऑन कर देते हैं हम, और उन्हें खुद ही हो रहे हैं, हम नहीं कर रहे भाई। हो जा जल्दी हो जा, जल्दी हो जा भाई, वीडियो लंबी हो रही है फजूल की। ये हो चुका है भाई फाइनली। अब इसकी मेमोरी देखते हैं। बस इतनी तेज म्यूजिक नहीं, इसकी हमें कहाँ से देखेंगे। बस यार सही है, सही होगी जहाँ तक ख्याल है। बस चलो अब क्या करना है, सही है ना, प्लेस कर तो रहा हूँ, रेड क्यों दे रहे हैं। तो इसको जल्दी से रखा है यहाँ। अभी इसको भी फिक्स करना है। इसमें क्या है, रिप्लेस ग्राफिक कार्ड। यार ग्राफिक कार्ड बहुत हार्ड है यार, इसको नेक्स्ट वाली वीडियो को मैं करेंगे। चलो कि गाइस यार आज की वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। गाइस वीडियो पसंद आया ना तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बताना इसका सेकंड पार्ट लाऊं या नहीं लाऊं, और बाकी कौन सा सिमुलेटर गेम खेलना चाहिए मुझे बताना। इसकी स्टोरी हम कंटिन्यू रखेंगे। तो आज की वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। गुड बाय।